चल। तो भाई हो, बहन हो, माता हो, पिता हो, मैं जंगली जड़ी बूटी में हर दिन प्रयास करता हूँ और क्या काम के लिए ये जड़ी बूटी आई ओके सब ही बताऊँ। तो चलिए चलते हैं आपको जड़ी बूटी का साथ में। तो यही देख रहे हैं, हमारे वन में ही मिलता है और हर जगह रहता है, लेकिन ये जड़ी के नाम से कोई नहीं जानता है क्या काम में आई थे। तो एक पत्ता ऐसे रगड़ के कटी गिल्ला यहाँ सनटाही का सन करना चाहिए। और जुड़ई सर्दी जुड़ई खांसी है तो ऐसे डालना पड़े दोनों नाक में। और डाले से पहले ये पत्ती फूल जो भी है सांस रोक के 107 बार ऐसे करना है। ऐसा अपने शरीर से 7 बार सांस अटका के बाद रमेट के छा करके 7 घंटा 1 घंटा के अनुमान है नाक में ऐसे डालना है। जुड़ई खांसी कहाँ भागी कर पता नहीं चले। है कि एक वाला जड़ी बूटी नहीं है, ये सिर्फ एक सेंट में कर गमक में और जे खांसी जुड़ई है तो खाटी और चाहे रोगिया हो या तो पानी खाक पिए कर भी हो, मतलब पानी में ही तो सर्दी है, यही खीरा में खाक में या हर चीज़ में ठंडा में खाक के अनुसार में जुड़ई खांसी है। तो जुड़ई खांसी के हटाए पर यही है, इसका पेड़ पौधा और फूल भी अच्छा ढंग से देख लीजिए। के बाद हमारे सरहद में तो बोलते हैं बनपुटूस, आपके गांव में किसी नाम से दूसरे कहते हैं तो कमेंट करके जल्दी बताना।